कॉन्फिडेंस होनी चाहिए, लेकिन इतनी भी नहीं कि ऐसे लौंडे भी आके सोशल मीडिया पे लड़ाई झगड़े वाली बात करें। मैं कमजोर बस पढ़ाई में हूँ, लड़ाई में नहीं। तो फिर वही वाली बात हो गई, पिछवाड़े में न दम फिर भी जंग लड़ेंगे हम। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। तू पहचानेगा कि डर क्या होता है। अच्छा। 20 तारीख को पब्लिक को पता चलेगा कि तेरा टक्कर लेने वाला कोई मर्द आया। ठीक है। 25 तारीख को लोगों के मन से तेरा खौफ खत्म हो जाएगा। ठीक है। और 1 तारीख को तू फिनिश। ये समझ गया। तू है कौन? मांस। ये कौन सा मार्केट में नया मांस आया है, जगह खुद के बॉडी पे मांस नहीं है।